अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज काफ़ी अरसे बाद आपका भाई हाफिज़ मकबूल और रहमान अल रहमान इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सोलर सिस्टम की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरे भाई ने भी आपको बताया था शायद कि मेरा ना एक एक्सीडेंट हो चुका था, जिसकी वजह से मैं आ नहीं सका शॉप पे, वीडियोस भी नहीं बनाई। टांग फ्रैक्चर हुई थी, फिर ऑपरेट हुआ है, तो बेड रेस्ट पे था मैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, आप लोगों की दुआओं के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मैं सेहत याब हूँ और आज शॉप पे आ चुका हूँ। तो बाकी ये है कि जैसा कि आप लोगों के साथ हमने वादा किया था ना कि भाई वीडियोस बनानी है, और जो लोग कमेंट कर रहे थे हमें उनको गिफ्ट भी देना था हमने 1 जनवरी पे, जो कि ये मेरे मसले की वजह से नहीं हो सका। तो मेरे भाइयों परेशान ना हो, इंशाल्लाह इसी तरह आप हमारी वीडियो देखते रहिए और कमेंट करते रहिए, और इंशाल्लाह आपका भाई हाफिज़ मकबूल रहमान अब अपनी शॉप पे वापस आ चुका है आप लोगों की खिदमत में। तो इंशाल्लाह इसी तरह आगे आपके लिए वीडियोस भी बनाते रहेंगे। और 1 जनवरी को जो कुरानदाजी करनी थी ना वो हम नहीं कर सके, वो कुरानदाजी जो है अब हम 1 फरवरी को करेंगे, ठीक है। तो मेरे दोस्तों आप इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहिएगा, ठीक है। सबसे पहले जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबा दें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और इंशाल्लाह इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि हम आपके लिए अच्छी अच्छी प्रोडक्ट लाते रहें। और काफ़ी लोगों ने घर अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन प्रोडक्ट मंगवाई है, जो कि उनको बहुत अच्छी प्रोडक्ट भिजवाई गई है, जो उनको पसंद भी आई है, और काफ़ी कस्टमर्स ने दोबारा रिटर्न भी प्रोडक्ट मंगवाई है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसी तरह आपकी खिदमत करते रहेंगे। जो बंदा भी वीडियो देख रहा है, वीडियो पे 2 अच्छे से कमेंट करे, कमेंट करके स्क्रीनशॉट लेके स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करे, और इंशाअल्लाह ज़रूर 1 फरवरी को कुरानदाजी करूंगा और मैं लाइव आऊंगा इंशाअल्लाह। आपके सामने बैठ के आप लोगों के लिए इनाम निकालेंगे। जिस भाई का भी इनाम निकलेगा तो उसको घर बैठे चीज़ें भिजवा दी जाएंगी, बगैर पैसों के, बगैर किसी चीज़ के। तो जो भाई भी अगर कमेंट करते हैं, कमेंट करके स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सएप भी करें, अपने एड्रेस और मोबाइल नंबर के साथ व्हाट्सएप करें, ताकि हम उनके लिए आसानी से प्रोडक्ट भिजवा सके, और इंशाल्लाह मैं ज़रूर भिजवाऊंगा, ये मेरा वादा है आप लोगों से। तो आज जैसा कि सर्दियों का सीज़न चल रहा है और इसी सिलसिले में आया हूँ मैं कि जैसा कि कई लोग होते हैं ना, हीटर हल्का ले जाते हैं, कोई अच्छा ले जाते हैं, तो इसी हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूं कि हीटर कौन सा लेना चाहिए। ये देखें, ये है हीटर, ये होते हैं सस्ते तरीन हीटर। ऐसे काफ़ी सारे और भी आते हैं, बहुत ज़्यादा वैरायटी होती है, मेरे पास भी पड़े हुए शॉप पे, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये है रॉड वाले, सीधे रॉड वाले जो हीटर होते हैं ना, इनके अंदर डिश बिल्कुल हल्की लगी होती है। ये तो बिल्कुल ना लें, ये लेंगे आपके पैसे ज़ाया हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा ये 1 सीज़न बड़ी मुश्किल से चलते हैं, ठीक है। ये लेने का कोई फायदा नहीं होता, ना ये आपका रूम गर्म करेंगे, ना ही आपको ये अच्छी तरह हीट पहुंचाएंगे। हीटर जो भी लेना ना मेरे भाइयों, हीटर मैं आपको बताऊंगा कि ये चीज़ लें। ये डिश वाला हीटर होता है, ये इसके अंदर जो डिश लगी होती है ना, ये वाली, ये इंपोर्टेड डिश लगी होती है। एक होते हैं लोकल डिश वाले, जो कि बहुत ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसके अंदर डिश लगी होती है, इंपोर्टेड डिश होती है, जिसकी हीट बहुत ज़्यादा होती है, और इसके अंदर हैलोजन रॉड लगा होता है, जिसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, जो ना कि ख़राब होता है और काफ़ी अर्सा चल जाता है। आप इसको 4 सीज़न, 3 सीज़न, 5 सीज़न भी चला सकते हैं अगर संभाल के चलाएं, क्योंकि अगर लोग गिरा देते हैं, कई लोगों से गिर जाते हैं ना, तो रॉड टूट जाता है। अगर ये रॉड टूटे ना तो ये काफ़ी अर्सा चल जाता है, इसकी हीट बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। ये होता है 12 इंच की डिश। इसी तरह ये देखें, ये होती है 14 इंच की डिश। ये देखें, ये क्वालिटी जो है ना, ये बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी है। 14 इंच की डिश होती है, इंपोर्टेड डिश लगी होती है इसमें, ठीक है, बिल्कुल ब्रीक होती है ये। इसको हाथ से दबाओ तो ये टेढ़ी हो जाती है। एक होती है जो पाकिस्तानी डिश होती है लोकल, वो थोड़ी सख्त होती है, वो जल्दी जंग पकड़ जाती है, ख़राब हो जाती है। तो मेरे दोस्तों ये हीटर लिया करें आप, इसकी हीट बहुत ज़्यादा होती है। अगर ये आप 1 घंटा भी चलाएं अपने रूम में तो ये आपका रूम बहुत ज़्यादा गर्म कर देगी। फिर मज़े की बात, इसका बिजली का खर्चा बहुत ज़्यादा कम होता है। कई लोग होते हैं, जो लोग डर रहे होते हैं हीटर नहीं लेना, भी खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। मेरे भाइयों ऐसी बात नहीं है। ये टोटल अगर आप हाई स्पीड पे चलाएं तो ये 600 वाट लेगा, अगर आप इसको लो स्पीड पे चलाएंगे तो ये 300 वाट लेगा। आप इसको पहला घंटा 1.5 घंटा अगर 6 फुल स्पीड पे चलाएं तो ये 600 वाट लेगा। बिजली का खर्चा बिल्कुल कम होता है 600 वाट। तो आप इसको 1 घंटा 1.5 घंटा चला के रूम का टेम्परेचर बेहतरीन करके आप इसको लो स्पीड पे चला दें, या इसको आप बंद भी कर सकते हैं। बंद करके फिर 3 घंटे बाद आप इसको हाई स्पीड पे चला लें। तरीकाकार तो ये होता है। तो
जिस बहन भाई को चाहिए हो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे रब्ता करें। कैश ऑन डिलीवरी पूरे पाकिस्तान में मंगवा सकते हैं, मुनासिब प्राइस है, और स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे रब्ता करके प्राइस भी पूछ सकते हैं। और आपका भाई हाफिज मकबूल और रहमान आपकी खिदमत में इंशाअल्लाह इसी तरह हाजिर रहेगा, हमेशा आपके लिए अच्छी अच्छी प्रोडक्ट लाते रहेंगे। और आगे गर्मियों का सीज़न भी आ रहा है, इन्वर्टर होते हैं, सोलर प्लेटें होती हैं, और ऐसी गर्मियों की भी काफ़ी चीज़ें होती हैं जो गर्मियों में ज़रूरत के तहत हर घर की ज़रूरत होती है। ऐसी चीज़ें भी हम आपके लिए लाते रहेंगे। और जिस बहन भाई ने पूरा घर का सिस्टम लगवाना हो वो हमसे रब्ता कर सकता है, मशवरा कर सकता है, कॉल करके। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप भी है, आप व्हाट्सअप पे भी रब्ता करें, आप कॉल पे भी रब्ता करें, आपको टोटल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। और इंशाअल्लाह आप हमारे साथ जुड़े रहिए। इसी तरह आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते रहेंगे, आपके लिए अच्छी अच्छी प्रोडक्ट लाते रहेंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलिएगा। शुक्रिया मेरे दोस्तों।